यहाँ से जो पानी है एक नॉस्ट्रिल से दूसरे नॉस्ट्रिल से गिरेगा। इसकी सावधानियां क्या क्या हैं? इसकी सावधानियां ये हैं कि आप जब जल नैती करते हैं उस समय आपको सांस नहीं लेना है नाक से, आपको मुंह से सांस लेना है। और अगर आप नाक से सांस लेते हैं तो आपके जो पानी है वो सिर तक चला जाएगा, तो इससे दिक्कत भी हो सकती है। तो थोड़ा सावधानी से करेंगे इसको, थोड़ा ध्यान से करेंगे। और इसको मतलब करने के बाद कपालभाति करेंगे। कपालभाति कर सकते हैं या भस्त्रिका कर सकते हैं, जिससे कि जो रिक्वायर्ड पानी है वो निकल जाए बाहर। ठीक है, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं प्रैक्टिस। हाँ, तो एक एक ये भी है कि हम लोग ये भी देखेंगे कि कौन सा नॉस्ट्रिल हमारा चल रहा है। तो जो नॉस्ट्रिल चल रहा है उसके उल्टे साइड से करेंगे, उल्टे साइड से। तो उससे क्या होता है कि जो आपका नेजल में जो गंदगियां हैं वो निकल जाएंगी दूसरी नॉस्ट्रिल से। तो स्टार्ट करते हैं, आप लोग देखिए, फिर आप लोग भी ऐसे करिएगा।